कितनी आसानी से कह दिया तूने कि अब बस तू मुझे भूल जाओ। साफ साफ लफ्जों में कह दिया होता कि बहुत जी लिए अब तुम मर जाओ। लोग अक्सर मुझसे कहते हैं बदल गए हो तुम। मैं मुस्कुरा कर कहता हूँ टूटे हुए फूलों का रंग है साहब, अक्सर बदल जाया करते हैं। कैसे समझाऊं ऐ दिल तुझे, किसी को चाह लेने से कोई अपना नहीं हो जाता।